إذا قربت ساعة يا لها وزلزل الأرض زلزالها تسير الجبال على سرعة كمر السحاب ترى حالها كمر السحاب ترى حالها كمر السحاب ترى حالها وتنفطر الأرض من نفخة هنالك تخرج أثقالها ولا بد من سائل قائل من الناس يومئذ ما لها من الناس يومئذ ما لها من الناس يومئذ ما لها تحدث أخبارها ربها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قیامت کی نشانیوں میں سے ایک بہت بڑی نشانی دجال کا خروج ہے، اور دجال کے خروج سے پہلے عربوں کی قلت ہو جائے گی. صحیح مسلم میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لَيَفِرَّنَّ النَّاسُ مِنَ الدَّجَّالِ فِي الْجِبَالِ، لوگ دجال کے ڈر کی وجہ سے پہاڑوں میں چھپ جائیں گے. سوال کرنے والے نے کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے پیارے حبیب، فَأَيْنَ العرب يَوْمَئِذٍ قَالَ هُمْ قَلِيلٌ، اے اللہ کے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام، اس دن عرب کہاں ہوں گے؟ فرمایا عرب اس دن بہت تھوڑے ہوں گے. دجال کے خروج سے پہلے کے واقعات میں 30 جھوٹے دجالوں اور کذابوں کا ظہور. دجال سب سے بڑا ہے، وہ سب سے لاسٹ اور سب سے آخر میں آئے گا، لیکن اس کے آنے سے پہلے 30 بڑے بڑے کذاب اور دجال ظاہر ہوں گے. مسند احمد میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَإِنَّهُ وَاللَّهِ لَا تَقُومُ السَّاعَةَ حَتَّى يَخْرُجَ 30 كذابا آخرهم الأعور الدجال ممسوح العين. اللہ کی قسم، قیامت سے پہلے قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک 30 جھوٹے دجال ظاہر نہ ہو جائیں، اور ان میں سب سے آخری کانا دجال ہوگا. سب سے آخری کانا دجال ہوگا جس کی بائیں آنکھ مٹی ہوئی بھی ہوگی، کانا ہوگا ایک آنکھ سے. صحیح مسلم میں ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انما یخرج من غضبت یغضبها، دجال جب خروج کرے گا، جب نکلے گا، تو وہ شدید غصے کے اندر ہوگا، غصے کی حالت کے اندر وہ باہر نکلے گا، اپنی قید سے نکل کر آئے گا. صحیح مسلم میں ہے، اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام سے جب دجال کی رفتار کے بارے میں، دنیا میں جب وہ آئے گا اس کی رفتار کیا ہوگی، یہ سوال کیا گیا، تو آپ نے فرمایا وہ اس بارش کی طرح ہوگا جس کے پیچھے تیز ہوا ہو. وہ بارش کتنی تیزی سے برستی ہے جو تیز ہوا کے ساتھ آئے، فرمایا وہ اس رفتار سے آئے گا، اس بارش کی طرح جس کے پیچھے تیز رفتار ہوا ہو. مطلب یہ کہ وہ بہت تیزی کے ساتھ زمین کے ہر حصے پہ گھوم جائے گا سوائے مکہ اور مدینہ کے، مکہ اور مدینہ کے اندر وہ داخل نہیں ہو سکے گا. مسند احمد میں ہے، اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں دجال اس وقت نکلے گا جب لوگوں میں دین کی کمی ہو جائے گی، علم ختم ہو چکا ہوگا، دین کی کمی ہوگی، علم سے آشنائی
कम हो जाएगी, इलम खत्म हो चुका होगा, वो जमीन में 40 रोज तक फिरेगा, एक दिन एक साल के बराबर, एक दिन एक माह के बराबर, और एक दिन एक हफ्ते के बराबर, और बाकी सारे दिन तुम्हारे आम दिनों के बराबर होंगे। इस तरह 40 रोज के अंदर वो पूरी जमीन पे घूमेगा। उसके पास एक गधा होगा जिस पे वो सवार होगा, और उसके दोनों कानों के दरमियान 40 हाथ का फासला होगा। वो लोगों के पास आकर उनसे डिमांड करेगा कि मुझे अपना रब तस्लीम करो, हालांकि वो एक आंख से काना है और तुम्हारा रब हरगिज ऐसा नहीं है। इसकी दोनों आंखों के दरमियान काफ फा रा ये लिखा हुआ होगा, जिसको हर मोमिन पढ़ लेगा, भले वो मोमिन पढ़ा लिखा हो या अनपढ़ हो, उसके का आंखों के दरमियान लिखे हुए इन हरूफ को पढ़ लेगा और जान लेगा। वो हर पानी और चश्मे के पास से गुजरेगा, यानी पूरी दुनिया में घूमेगा सिवाय मक्का और मदीना के, इसमें दाखिल ना हो सकेगा, क्योंकि ये दोनों शहर अल्लाह ने दज्जाल पे हराम कर दिए हैं। इसके दरवाजों पर अल्लाह के फरिश्ते पहरा देंगे। सही बुखारी में है, अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मक्का और मदीना के अलावा दज्जाल पूरी दुनिया में घूमेगा, दुनिया के हर मुल्क को ताराज कर देगा। सही बुखारी में है, अल्लाह के हबीब अलैहि सलातु व सलाम फरमाते हैं, अला अनकाबिल मदीनाति मलाइका, मदीना के दरवाजों पर, मदीना की शाहराहों पर अल्लाह के मलाइका, अल्लाह के फरिश्ते होंगे, ला यदखुलुह ताउन वला दज्जाल, मदीना के अंदर ना ताउन की बीमारी दाखिल हो सकेगी और ना ही दज्जाल दाखिल हो सकेगा। सही मुस्लिम में है, इमामुल कायनात मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं, मसीह दज्जाल मशरिक की जानिब से आएगा, इसका इरादा मदीने में दाखिल होने का होगा, मगर जब जबले ओहद के पीछे पहुंचेगा तो फरिश्ते इसके आगे आ जाएंगे और इसका मुंह शाम की तरफ फेर देंगे, और वो शाम में ही जाकर मरेगा। उसके मरने का ठिकाना, उसके हलाक होने की जगह भी शाम होगी। मुस्नद अहमद में है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, निजात का दिन, और क्या है निजात का दिन, निजात का दिन और क्या है निजात का दिन, निजात का दिन और क्या है निजात का दिन, 3 मरतबा आका अलैहिस्सलाम ने इस जुमले को दोहराया। आपसे पूछा गया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, निजात के दिन से आपकी क्या मुराद है? तो अल्लाह के हबीब ने फरमाया, दज्जाल आएगा, वो जबले ओहद के ऊपर चढ़ेगा, मदीने को देखेगा, अपने साथियों से कहेगा, वो सुफेद महल जो तुम्हें नजर आ रहा है वो अहमद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मस्जिद है, वो मोहम्मद करीम अलैहि सलातु वसलाम की मस्जिद है। जब वो मदीने की तरफ आएगा, हर रास्ते पे एक फरिश्ते को मुस्तैद तैयार पाएगा, जो नंगी तलवार खींच के खड़ा होगा। चुनाचे शाम की तरफ उसको एक शोरदार दरख्त की जमीन की तरफ हांक दिया जाएगा, मदीने से बाहर निकलेगा और उस जमीन पर वो अपना खेमा लगाएगा। इसके बाद मदीने में 3 मरतबा लरज उठेगा और मदीने के अंदर से हर मुनाफिक, हर काफिर मदीना उसको बाहर फेंक देगा और वो आएगा और दज्जाल का साथी बन जाएगा। दज्जाल का ये फितना क्यामत के पहले आने वाले फितनों के अंदर बहुत बड़ा फितना है। मुनाफिक भी उसका साथ देंगे, काफिर भी उसका साथ देंगे, यही यौम निजात है। अल्लाह के हबीब अलैहि सलाम ने फरमाया, यही निजात का दिन है। सही मुस्लिम में है, दज्जाल के फितनों का तज़किरा करते हुए रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, माहु जन्नतु व नार, दज्जाल के साथ जन्नत भी होगी, आग भी होगी, फनारुहू जन्नत, उसकी आग जो बवाहिर आग लगेगी, हकीकत के अंदर वो जन्नत होगी। देखने वाले को आग लगेगी लेकिन वो आग नहीं होगी, वो जन्नत होगी, वह जन्नतुहू नार, और जो वो जन्नत साथ लेकर घूम रहा होगा वो जन्नत नहीं होगी बल्कि वो असल में आग होगी। ये आजमाइश है, ये इम्तहान है, ये अल्लाह की तरफ से आजमाइश है, लोगों को इस आजमाइश में मुब्तला किया जाएगा। सही बुखारी में है, आका अलैहि सलातु वस्सलाम फरमाते हैं, इन्ना माहु माउ व नार, उसके साथ पानी भी होगा, उसके साथ आग भी होगी, फनारुहु माउन बारिद, उसकी जो आग नजर आ रही होगी, लोगों याद रखो, वो ठंडा पानी होगा,
وَمَاؤُهُ نَار، اور جو پانی اس کے ساتھ ہوگا وہ پانی نہیں ہوگا، حقیقت میں وہ آگ ہوگی۔ صحیح مسلم میں ہے، اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، میں جانتا ہوں دجال کے ساتھ کیا کیا ہوگا، یعنی کیا کیا چیزیں وہ بطور آزمائش جو اللہ نے اس کو دی ہوگی وہ لے کر آئے گا، کیا کیا اس کے ساتھ ہوگا۔ اس کے ساتھ دو بہتی ہوئی نہریں ہوں گی، آنکھ سے دیکھنے میں ایک سفید پانی، دوسری بھڑکتی ہوئی آگ۔ یہ دو نہریں دجال اپنے ساتھ لے کر گھوم رہا ہوگا، جب اس کو دیکھا جائے گا ایک نہر بہتے ہوئے ٹھنڈے پانی کی ہوگی اور ایک بھڑکتی ہوئی آگ کی ہوگی۔ اللہ کے نبی نے فرمایا، اگر کوئی اسے پالے تو اس سے وہ آگ دیکھ رہا ہے، جو دیکھنے میں بظاہر آگ نظر آ رہی ہے وہ اس نہر پہ جائے، پانی والی نہر پہ نہ جائے۔ صحیح مسلم کی ایک اور روایت کے اندر ہے، آپ نے فرمایا، جو کوئی اس آگ کی طرف دیکھے وہ اس کی طرف جائے، آنکھیں بند کرے، اپنا سر جھکائے اور اپنے آپ کو اس آگ میں ڈال دے، اس میں سے پینا شروع کر دے، کیونکہ وہ آگ نہیں ہے بلکہ ٹھنڈا پانی ہے۔ وہ آگ نہیں ہے، وہ ٹھنڈا پانی ہے۔ اپنی آنکھیں بند کر لے، اپنے سر کو جھکا لے اور اپنے آپ کو اس آگ کے اندر ڈال دے۔ ایک اور روایت میں ہے، اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، لوگوں جو پانی نظر آئے گا وہ دراصل جلانے والی آگ ہوگی، اور جو لوگوں کو آگ نظر آئے گی وہ ٹھنڈا میٹھا پانی ہوگا۔ تم میں سے جو بھی کوئی دجال کو پائے اسے چاہیے وہ اس آگ میں سے پی لے، اس آگ میں کود جائے، کیونکہ وہ میٹھا عمدہ ٹھنڈا پانی ہوگا۔ یہ دجال کے ساتھ آزمائشیں ہیں، یہ چیزیں وہ لے کر ساتھ گھومے گا، لوگوں کو اس طرح آزمائشوں میں مبتلا کرے گا۔ صحیح مسلم میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دجال ایک قوم کے پاس آئے گا، انہیں اپنے اوپر ایمان لانے کی دعوت دے گا، اپنی طرف بلائے گا، وہ قوم اس پر ایمان لے آئے گی۔ دجال آسمان کو حکم دے گا، آسمان بارش برسائے گا، دجال زمین کو حکم دے گا، زمین انگوریاں پیدا کرے گی، قوم کی بکریاں اور بھیڑیں جو چرنے گئی ہوئی تھی وہ واپس آئیں گی، ان کے تھن بھرے ہوئے ہوں گے دودھ سے، ان کے پیٹ بھرے ہوں گے، ان کے بال لمبے ہو چکے ہوں گے، تھن دودھ سے لبریز ہوں گے، پیٹ ان کے باہر کو نکلے ہوئے ہوں گے۔ وہ دوسری قوم کے پاس آئے گا اور انہیں اپنے اوپر ایمان لانے کی دعوت دے گا، وہ قوم انکار کر دے گی، اس کو رب نہیں مانے گی، اس کو تسلیم نہیں کرے گی، دجال ان کے پاس سے چلا جائے گا۔ یہ قوم جب صبح بیدار ہوگی، اس کے ہرے بھرے باغات بنجر ہو چکے ہوں گے، اجاڑ ہو چکی ہوگی اور ان کی زمینیں برباد ہو چکی ہوں گی۔ یہ آزمائش ہے اللہ کی طرف سے، جو اس پر ایمان لے آئیں گے، وہاں تو آسمان سے بارش بھی برس رہی ہے، زمین سے انگوریاں بھی نکل رہی ہے، اور جو اس پہ ایمان نہیں لائے، دوسری قوم ان کے پاس سے جب گزرے گا چلا جائے گا، ان کے باغات مٹ جائیں گے، کھیتیاں برباد ہو جائیں گی، زمین ہو جائے گی۔ وہ ایک بنجر زمین کے پاس پہنچے گا اور اس سے کہے گا، اپنے خزانوں کو اگلو، ان خزانے اگل دے گی، جو دجال کے پیچھے پیچھے وہ سونا اور چاندی اور وہ خزانے زمین کے اس کے پیچھے پیچھے چلیں گے۔ اپنے علاقے میں، اپنے معاشرے میں، اپنی قوم اور قبیلے میں نظر دوڑائیے، آج امت جن دجالوں کے پیچھے لگی ہوئی ہے ان کے تو پلے کچھ نہیں، وہ تو خالی ہاتھ ہیں، ان کے پاس تو کچھ نہیں، اور پھر بھی ہزاروں نہیں لاکھوں لوگ جھوٹے کذابوں اور دجالوں کے چکر میں، ان کے جالوں میں پھنس چکے ہیں۔ کہیں بنگالی بابا کا بورڈ ہے، کہیں روحانی بابا کا بورڈ ہے، کہیں کالے پیلے علم کے کاٹ پلٹ کے ماہر کا بورڈ، اور دنیا اس پہ گر رہی ہے، ان کے پاس کچھ نہیں، اور پھر اس دجال کے چکر میں اپنے عقیدے، اپنا ایمان، اپنی عزت اور اپنے مال کو لٹا چکے ہیں۔ اور وہ فتنہ ہے دجال، وہ تو اتنا بڑا فتنہ ہوگا، وہ زمین بنجر سے کہے گا خزانے اگل دے، سارے خزانے زمین اگل دے گی، وہ جیسے چلتا رہے گا خزانے اس کے پیچھے پیچھے چلتے رہیں گے۔ ابن ماجہ میں ہے، امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، دجال ایک دیہاتی کے پاس آئے گا اور اسے آ کر کہے گا، اگر میں تیرے فوت شدہ ماں باپ کو دوبارہ زندہ کر دوں کیا تو مجھے رب مان لے گا؟ وہ کہے گا، ہاں جی بالکل مان لوں گا۔ تو شیطان اس کے ماں باپ کی شکل میں اس کے پاس پہنچ جائیں گے اور کہیں گے، پیارے بیٹے،
हम भी तुझे यकीन दिलाते हैं ये तेरा रब है, इस पे ईमान ले आ। वो उसके माँ बाप मरे हुए जिंदा नहीं होंगे, शैतान उसके माँ बाप की सूरत में उसके पास आएगा और वो उसको देखकर तस्लीम कर लेगा। दज्जाल के सिलसिले में एक गलत अकीदा भी मशहूर है कि दज्जाल जब निकलेगा बड़ी कहत होगी, बड़ी कहत साली होगी, भूख होगी और दज्जाल के साथ रोटियों का पहाड़ और खाने का पहाड़ होगा। सही बुखारी में है, सहाबी कहते हैं मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दज्जाल के बारे में इतना सवाल किया, किसी और ने इतना नहीं पूछा जितना मैंने पूछा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे ए मेरे बेटे तुझे क्या परेशानी है, दज्जाल से तुझे क्या खौफ और खतरा है, दज्जाल के बारे में तू इतना सवाल करता, याद कर वो तुझे कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकेगा। मैंने अर्ज की या रसूल अल्लाह लोग ये समझते हैं उसके साथ रोटियों का पहाड़ होगा, पानी की नहरें होंगी, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हुवा अहवनु अलल्लाहि मिन ज़ालिक, वो अल्लाह के नजदीक इससे कहीं ज्यादा बेवकत है, गया गुजरा है, बेवकत है इससे कहीं ज्यादा। जब दज्जाल निकलेगा तो उसका साथ देने वाले, उसके पीछे चलने वाले, उसकी मदद करने वाले, उसके पैरोकार भी बहुत होंगे और ये पैरोकार दज्जाल के यहूदी होंगे जो उसका साथ देंगे। सही मुस्लिम में है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अस्फहान ईरान का एक शहर है, वहां के 70,000 छोटी चादर की मानिंद जुब्बा पोश यहूदी दज्जाल के पैरोकार बनेंगे, यहूदी उसके साथ मिलेंगे, यहूदी उसकी मदद करेंगे, यहूदी उसकी जमात होंगे। मुसनद अहमद में है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लयंज़िलन दज्जाल, जब दज्जाल नाज़िल होगा खौज़ा व किरमान ये दो शहर हैं ईरान के फी 70,000 वुजूहुहुम कल मजानिल मुतरका, तो 70,000 उसके पीछे चलने वाले जिनके चेहरे मुंडी हुई ढालों की मानिंद होंगे, ये 70,000 ईरान के इन दो शहरों से इसके पीछे चलेंगे, यहूदी उसकी मदद करेंगे और यहूदी उसके साथ ही बनेंगे। एक सवाल पैदा होता है आखिर यहूदी ही दज्जाल के साथ ही क्यों बनेंगे और यहूदी ही दज्जाल के पैरोकार क्यों होंगे, तो इसका जवाब यह है कि यहूदी अकीदे के मुताबिक वो दज्जाल को अपना मसीहा समझते हैं और उसके इंतजार कर रहे हैं। यहूदियों का अकीदा है कि अल्लाह ताला ने इनमें से एक बादशाह के जहूर का वादा किया जो सैयदना दाऊद अलैहि सलाम की औलाद से होगा, वो आकर यहूदियों की ममलकत कायम करेगा। यहूदियों की कुछ मजहबी खास दुआएं और खास रसूम हैं, नमाजें हैं जो मसीह दज्जाल से वो इल्तजाएं करते हैं, उन दुआएं उन नमाजों में उन मसनून अमाल में जो उनके यहां है दज्जाल से खरूज की का सवाल करते हैं कि तुम जल्दी बाहर निकलो, इस दुआ करते हैं और ये तमाम अमाल उन्होंने एक रात में खास कर रखे हैं। इस्लाम की तरफ निस्बत करने वाले एक गिरोह को अगर आप गौर से देखें, यही अकीदा यहूदियों का जो मसीह दज्जाल के मुतालिक है, राफिज़ियों का ये अकीदा इमाम मुंतज़र के मुताबिक वो अकीदा रखते हैं कि वो भी निकलेंगे। जिस तरह इनकी खास दुआएं हैं, जिस तरह इनकी खास इबादतें हैं, खास इल्तजाए हैं और एक रात में खास ये राफिज़ी भी एक रात खास करके दरियाओं पे जाते हैं, चिट्ठियां लिखते हैं, आटे की गोलियां बनाकर मछलियों को फेंकते हैं कि इस तरह ये खबर हमारे इमाम गायब के पास जाएगी और हमारा इमाम गायब बाहर निकलेगा। सेम अकीदा जैसे यहूदियों का है वही अकीदा, उसी तरह की इबादत, उसी तरह की दुआएं और उसी तरह का ये अकीदा राफिज़ियों का भी है। यहूदियों की मजहबी किताब में है जब मसीह दज्जाल आएगा तो जमीन से ताजा रोटियां, उनके कपड़े और गंदम निकलेगी, इसके दाने इस कदर मोटे होंगे जिस कदर बैलों के बड़े गुर्दे होते हैं। इस जमाने में हकूमत और सल्तनत यहूदियों के कब्जे में होगी, दुनिया की तमाम अकवाम इस मसीह की खिदमत और फरमाबरदारी करेंगी। इस वक्त हर यहूदी के कब्जे में 2,800 गुलाम होंगे जो इन यहूदियों की खिदमत करेंगे और 310 कायनातें
इसके ज़ेर तसरुफ होंगी, लेकिन मसीह उस वक्त आएगा जब शरीरों की हकूमत खत्म हो जाएगी और इसराइल की आमद से यहूदी उम्मत की मुंतवर की उम्मीद पूरी होगी। और जब वो आ जाएंगे तो यहूदी उम्मत बाकी तमाम उम्मत पर, तमाम अक्वाम आलम पर हकूमत और इक्तदार हासिल कर लेगी। ये यहूदियों का अकीदा है, वो उस दज्जाल को अपने लिए मसीहा समझते हैं और उसके इंतजार कर रहे हैं। मुस्नद अहमद और तिर्मिज़ी में है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन दज्जाल यखरुजु मिन अर्द बिल मशरिक, दज्जाल मशरिक की जमीन से जाहिर होगा, युकालु लहा खुरासान, जहां से वो निकलेगा वो खुरासान का इलाका कहा जाएगा, यतबिउहु अक्वाम, ऐसी कौमें उसके पीछे चलेंगी, उसकी तबाह करेंगी, जिनके चेहरे ऐसे होंगे जैसे मंडी हुई ढाल हुआ करती है। औरतें दज्जाल के पीछे चलने वालों में सबसे ज्यादा होंगी, औरतें कसरत से दज्जाल की बात मानेंगी और दज्जाल के फितने का शिकार होंगी। इसकी क्या वजह है? औरतें कसरत से दज्जाल के पीछे क्यों चलेंगी? क्योंकि अकीदे के अंदर कमजोरी जितनी औरत में है इतनी मर्द में नहीं, ये अपने अकीदे में कमजोर होती है। उल्टी सीधी चीजें देखकर जितनी बीबियां प्रोपोगंडा करती हैं, और कोई बीबी तो इन्हू नहीं पता, मेरे भी औलाद नहीं होती सी, भूख चाटा था, फला का बलगम खाया था, फला के टुकड़े खाए थे, फला की जूतियां चाटी थी, फला की राख खाई थी, फला का ये किया था और फला का ये किया था, उस दिन से वारे न्यारे हो गए, हमारी गोदे हरी होगी, हमारे मसले खत्म हो गए। झूठ का प्रोपोगंडा और झूठ की बातें जितनी ज्यादा औरतें फैलाती हैं इतनी कोई और नहीं। दज्जाल के साथ भी यही माजरा होगा, कसरत से औरतें उसके पीछे चलेंगी। दज्जाल एक जमीन पे उतरेगा, फिर उसकी तरफ निकलने वालों की अक्सरियत औरतों में से होगी, हत्ता के आदमी अपने किसी करीबी रिश्तेदार, माँ बेटी बहन फूफी को घर में इसलिए बांध कर आएगा इस खौफ से कहीं मेरे जाने के बाद ये दज्जाल के पीछे ना चली जाए, ये खौफ होगा औरतों पर। आज भी जो मौजूदा उस बड़े दज्जाल के शागिर्द घूम रहे हैं, उनकी दुकानों को देख लो, किसने आबाद किया हुआ है? नजूमियों की दुकानें किसने आबाद की हैं? वो बेवकूफ नजूमी, वो लाहौर की सड़कों पे बैठने वाले, फुटपाथ पे बैठने वाले, फुटपाथ पे बैठने वाले, जिनके अपने नसीब में सारा दिन सुबह 8 बजे झाड़ू देके नजूमी बैठता है, नजूमी बाबा, काले इलम का माहिर, पीले इलम का माहिर, काट पलट का माहिर, महबूब आपके कदमों में संग दिल से संग दिल को सेकंडों में शोहर पीछे आए, ये दावे लिखे हुए, ये बोर्ड लिखे हुए, सुबह सुबह फुटपाथ पे झाड़ू देके बैठ जाता है और मगरिब तक, सूरज गुरूब होने तक लाहौर के घोड़ों की आधी किलो लीद खा के घर जाता है। ये तुम्हारा अगर कुछ फायदा कर सकता अपने आप को तो बना लेता, दो तोते रखे हुए, 5 पुड़ियां रखी हुई, रोज वही पुड़िया वही तोते वही मुरीद और औरतों की लाइन लगी हुई। आपने देखा नहीं, ये पिछले दिन इंडिया पाकिस्तान का मैच हुआ, इंडिया के अंदर भी एक तोते वाले के पास गए और उससे पूछा कौन जीतेगा सेमीफाइनल, तोते की मौत आई हुई थी, उसने कहा पाकिस्तान जीतेगा, वहीं पकड़ के एंटी पाकिस्तान ग्रुप ने उसकी मुंडी तोड़ दी, मौके पे मार दिया और फिर पाकिस्तान हार गया। पाकिस्तान वालों ने बड़े बड़े नजूमियों को टेलीविजन चैनल्स पर लेकर आए, हाँ जी कौन जीतेगा, नजूमियों ने हिसाब किताब लगाया और किताब लगाने के बाद जनाब सेमीफाइनल ही नहीं बल्कि फाइनल भी पाकिस्तान ने जीतना है। मैं कहता हूं हो सकता है कि पाकिस्तान की बर्बादी और इस शिकस्त की वजह नजूमियों का यह दावा था, पूरी कौम ऐलान कर चुकी थी, फला नजूमी ने कह दिया है, फला काले इलम के प्रोफेसर ने कह दिया है, पाकिस्तान वर्ल्ड कप जीत कर आएगा और अल्लाह ने इसको इंडिया से जूते पड़वाए ताकि नजूमियों की बात सच्ची ना हो। ये गैब की बातें हैं, तुम्हें कहां से पता लग गया? आज भी नजूमियों को देख लो, उनको उनके घर आबाद करने वाली ये औरतें, जादूगरों की दुकानें चलाने वाली औरतें, तावीज गंडों के पास लाइन लगाने वाली औरतें, दम झाड़ा करवाने वालों के पास औरतें, नांगे शाह के पास औरतें, कश्मीर का नांगे शाह, सोपूर का बाबा,
मैंने अल्लाह की कसम अपनी आंखों से देखा, वो शैतान नंगा बैठा है और औरतों की लाइन लगी हुई है। 5-7 आदमी होंगे, बाकी सारी बीबियां लगी। ए बाबा बड़ा पहुंचे है।
ये पहुंचिया हुंदा सुथन ते पा लेंदा, इसको कुछ ढांपने की तमीज नहीं, तुमने उसको पता नहीं क्या समझ दिया। और जब वो असल बाबा आएगा, जो असल बाबा है, ये तो पहले उसने नकली बाबे भेजे हुए हैं ना, जाओ दुकानदारी तुम चला लो, जब मैं आकर करामात दिखाऊंगा कहेंगे बिल्कुल करनी भरनी धरनी वाला तो आज जाहिर हुआ है। उसके साथ रोटियां, उसके साथ खाने, उसके साथ नहरे, उसके साथ वो समझेंगे जितनी करामात इस बाबे के अंदर है। उस वक्त जो मुसलमान होंगे अपनी औरतों को घरों के अंदर बांधेंगे, कैद रखेंगे, इसलिए कहीं ये जाकर दज्जाल के साथ शामिल ना हो जाएं। ये फितना है दज्जाल, बहुत बड़ा फितना है। आइए गौर करें इससे निजात पाने का तरीका क्या है, दज्जाल के फितने से बचने की राहें क्या है, वो कौन से असबाब हैं, वो कौन से आमाल हैं, शरीयत की वो कौन सी बातें हैं जिन पे अमल करके हम दज्जाल के फितने से महफूज रह सकते हैं। मुस्नद अहमद में है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन समिया बिद्दज्जाल, जो कोई दज्जाल के बारे में सुने वो उससे दूर रहे। वो दज्जाल की आवाज सुनकर, उसके बारे में सुनकर तहकीक करने के लिए, माजरा देखने के लिए तमाशाई बन के ना भागे। आज भी अगर किसी कज़्ज़ाब और दज्जाल की आपको बात मालूम हो, वो ये करता है, वो ये करता है, वो ये करता है, उसको झूठा कह दीजिए, अपने ईमान को बर्बाद ना कीजिए। ये शोबदाबाज हैं, ये ड्रामेबाज हैं, ये शोबदाबाज हैं, ये ड्रामेबाज हैं, ये माल के डाकू हैं, ये इंसान की आंखें बंद करके जादूगरी के जरिए, शोबदाबाजी के जरिए ड्रामे दिखाते हैं। और जो इनके मुरीद बन चुके हैं वो कहते हैं, जी मौली साहब तुम ऐसी गल्ला करते हो, अगर ये झूठे हैं, शोबदाबाज हैं, फिर हमारी मन्नतें पूरी क्यों हो जाती हैं, इनके तावीज मिलने से मसला हल क्यों हो जाता है। अल्लामा एहसान अलैहि ज़हीर रहमहुल्लाह का एक वाकया मैं नकल करना चाहूंगा ताकि यहां पर वो बात वादे हो जाए कि ये मसला हल क्यों हो जाता है। अरे मसला तो अल्लाह ने हल करना होता है, और अल्लाह ने उस मसले के हल करने का वक्त मुकर्रर किया हुआ है। अब आप अल्लाह के दर को ना छोड़ो, अल्लाह से मानते रहो, तब भी वो मसला हल हो जाएगा। और अगर आप अल्लाह के दर को छोड़कर किसी कज़्ज़ाब और दज्जाल के दर पे चले जाओ, हल तो फिर भी अल्लाह ने किया लेकिन आपने अपना अकीदा बर्बाद कर लिया। और मैं सवाल करता हूं, अगर कोई ये कहे कि नहीं, इन बाबों के फूकों से, इनके थूकों से, इनके डंडों से, इनकी गालियों से, इनके टुकड़ों से, इनकी राखों से, इनके मनकों से, इनके तावीजों से, इनके छल्लों से, इनके इमामे जामिन से हमारी मन्नतें पूरी होती हैं, अरे चलो मान लेता हूं आपके बाबे तो कलमा गो हैं। हिंदू अपने मंदिरों में जब आकर ये सारी मन्नतें करते हैं, उनकी पूरी होती या नहीं? उनकी होती है। कलमा गो की तो हमने मान ली, चूंकि मुसलमान हैं, वली हैं, इसलिए पूरी हुई। हिंदुओं के बुतों के बारे में तो आपका भी अकीदा है कि वो पत्थर की मूर्तियां हैं, वो तो कुछ नहीं कर सकती। अब बताओ क्या हिंदुओं की मन्नतें मंदिरों में पूरी नहीं होती? और अगर हिंदुओं की मन्नतें मंदिरों में पूरी ना हो तो मंदिर आबाद हो, मंदिर तो वीरान हो जाए। उनकी मन्नतें पूरी हो रही और मंदिर आबाद है, उनको कौन पूरा कर रहा है? आपके वलीउल्लाह में तो करामत है, क्या हिंदुओं के बुतों में भी करामत मानते हो? अरे नहीं, मसाइल को हल करने वाला, मुश्किलात को टालने वाला अल्लाह है।
आप हलाल तरीके से अल्लाह के दर को ना छोड़ो, अल्लाह देगा। आप हलाल तरीका छोड़ के हराम तरीके पे आ जाओ, मसला फिर भी अल्लाह ने हल किया है, लेकिन आपने अकीदा बर्बाद कर लिया। जैसे मजदूर रोटी मेहनत करके खाता है, डाकू डाका डाल के खाता है, दोनों को कौन खिला रहा है? दोनों का खालिक मालिक राजिक अल्लाह है। वो हलाल तरीके से, ये हराम। अल्लामा एहसान लही रहिमहुल्लाह फरमाते हैं एक आलिम के बारे में कि वो मेरे साथ जलसे पे गए, हम जलसा करके वापिस आए, रात के 2 बजे का टाइम, वो मौलवी साहब सोए हुए, उनका दरवाजा जोर जोर से किसी ने बजाया, वो मौलवी साहब उठे, एक औरत खड़ी थी, मौलवी साहब सुबह से बच्चा घुमा हुआ है और रात का ये वक्त हो गया है, अभी तक नहीं आया। मौलवी साहब को तावीज ही दे दो, हमारा बच्चा वापिस आ जाए। उसने कहा बीबी रात का तो देखो क्या है, रात के 2 बजे हुए हैं, नींद का टाइम है, मैं जलसे से तकरीर करके थक हुआ वापिस आया हूं। उसने कहा मेरा बेटा गुम है, तुझे अपनी नींद की फिक्र है, कोई अल्लाह अल्लाह करके दे दे। उसने जान छुड़ाने के लिए कि ये बीबी जान नहीं छोड़ेगी, उस वक्त पाकिस्तान में एक अखबार निकलता था अमरोज, उसने वो अखबार लिया और उसका एक कोना फाड़ा, उसको स्पेशल तरीके पे बत्ती बना के, बीबी जा कर इट तले दब दे, सवेरे वापस आ जाएगा। उसने वो दे दिया, उसे जान छुड़ाई कि मैं सो जाऊं, हालांकि उसको बयान करना चाहिए था, मसला बताना चाहिए था, ये काम करना नहीं चाहिए था। खैर जान छुड़ाई, उसने जाकर ईंट के नीचे दे दिया। अल्लाह की शान, सुबह बच्चा घर में आ गया। वो बच्चा घर में आया, बीबी 10 किलो मिठाई, 2 सूट, बेगम का सूट हदिया लेके, सरकार आपकी मेहरबानी, आपने तावीज दिया, हमारा बेटा घर आ गया, ये हदिया कबूल करो। अब मौलवी साहब के टेबल पे हदिया रखा है और वो कह रही है तूने तावीज दिया, रात ईंट के नीचे दबाया, सुबह आ गया। इतनी बात सुननी थी मौलवी साहब की, अपनी बेगम ने जूती उतार ली, एदा सवेरे गुमिया तू तवीज दिता, राती घर आ गया, मेरे सके भाई नु गुमे 16 साल लंघ गए, मैनू तवीज क्यों नहीं देंदा? इसको तो तावीज दे दिया और ये 24 घंटे से पहले रिटर्न, मेरा 16। उसने पूरा अखबार उठा के दे दिया, बीबी ये ले ले, मैंने पर्ची दी थी, इसका काम बन गया, मैं तुझे पूरा अखबार देता हूं। मसले हल करने वाला, मुसीबतें टालने वाला, गम दूर करने वाला अल्लाह है। ये जितने दावेदार आपकी गलियों में घूम रहे, ये आमिल बाबे, ये बंगाली बाबे, ये रूहानी बाबे, ये काले पीले इलम के माहिर, ये काट पाट के माहिर, अल्लाह की कसम ये कज़्ज़ाब हैं, दज्जाल हैं, जिन्नात के पुजारी हैं, शियातीन के पुजारी हैं, शिर्क अकबर करने वाले हैं। अल्लाह के लिए, अल्लाह के लिए किसी मुसीबत में अगर गिरफ्तार हो गए हो, रब के दर को न छोड़ो, भले मौत वाक़े हो जाए, और रब के दर को छोड़कर इन झूठे कज़्ज़ाब और दज्जाल के दरों पर आकर अपने ईमान अकीदे को बर्बाद ना करो। और अगर आप यह समझते हो कि नहीं बड़ी करामतें हैं, आओ फिर एक करामत मैं भी आपको दिखा देता हूं। पीर लासानी सरकार बाबा, पाकिस्तान की बहुत बड़ी सरकार है, उसका नाम ही है लासानी सरकार। लासानी का मतलब क्या है कि इस जैसा कोई और, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, लैस कमिस्लिही शै, जिसकी कोई मिसाल नहीं, जिस जैसा कोई नहीं, वो कौन है? वो अल्लाह है। और ये जालिम अपने बाबे का नाम रखा हुआ लासानी सरकार। और ये जालिम करता क्या है, करामत क्या दिखाता है? करामत नहीं है, झूठ है, जादूगरी है, शोबदाबादी है, आंखों पे जादू करते हैं, जैसे मूसा अलैहिस्सलाम के कौम के जादूगरों ने रस्सियां फेंकी, लाठियां फेंकी, वो क्या नजर आई मूसा अलैहिस्सलाम को? सांप। ये जादूगरी है, ये आंखों को बंद करना है। ये जालिम क्या करता है, मुर्गा लाता है और मुर्गे को जिबा करता है। नीचे तश्त रखी हुई इसने, प्लेट रखी हुई, ट्रे रखी हुई, उसका सारा खून उसमें इकट्ठा हो जाता है और उसकी गर्दन से सारी रगें काट देता है, बल्कि हराम मगज की जो रग आ रही है सफेद कलर की, उसको भी कैमरे की आंख में कटी हुई दिखाता है, देखो मैंने काट दी यानी मार दिया। और उसके बाद जब मुर्गे को छोड़ता है, वो सीधा खड़ा हो जाता है, चलने लग जाता है। और समझते हैं ये बाबा जी की बड़ी करामत है, ये बाबा जी ने बड़ा कमाल कर दिया, मार के जिंदा कर दिया। Yes.
عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من لزم الاستغفار جعل الله له من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا ورزقه من حيث لا يحتسب رواه أحمد. أستغفر الله إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان فيك ولا أبالي يا ابن آدم يا ابن آدم لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك ولا أبالي يا ابن آدم إنك لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة أستغفر الله اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا لِلَيْهِ رَاجِعُونَ. کسی کو مار کے زندہ کرنا یہ اختیار عرش والے اللہ کا ہے اور کسی کے اختیار میں نہیں. اور اللہ کی قسم اگر مردے کو زندہ کرنا اختیار ہوتا محمد کریم اپنے بیٹے ابراہیم کی وفات پہ کیوں آنسو بہاتے؟ کیوں کہتے ابراہیم تیری جدائی نے مجھے غمگین کر دیا ہے لیکن زبان سے وہی کہوں گا جس سے اللہ راضی ہوگا. انہوں نے کیوں نہیں اپنے بیٹے کو زندہ کر لیا؟ چچا کی وفات پہ اپنی زوجہ محترمہ فاطمہ کی ماما سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا ان کی وفات پہ اس سال کا نام ہی غم والا سال پڑ گیا. کیا اپنی زوجہ کو دوبارہ زندہ کر سکے؟ کیا اپنے چچا کو زندہ کر سکے؟ چچا حمزہ کی شہادت پہ کتنا غم ہوا مصطفیٰ علیہ السلام کو، کیا ان کو دوبارہ زندہ کر سکے؟ تم یہ جھوٹ کا دعویٰ کرتے ہو کہ ہم مرغے کو مار بھی دیتے ہیں ذبح بھی کر لیتے ہیں پھر بابا جی کی کرامت اتنی ہے وہ مرا ہوا زندہ ہو جاتا ہے. چلو ہم مان لیتے ہیں یہ آپ کے پیر صاحب ہیں، یہ آپ کے شاہ صاحب ہیں، یہ لاسانی سرکار صاحب ہیں، ان کے ہاتھ میں اللہ نے بڑی کرامتیں دی ہوئی ہیں، یہ مارتے ہیں ذبح کرتے ہیں مرغا پھر بھی زندہ رہتا ہے. آئیے ایک رام چندر کی کرامت دکھاتا ہوں ہندو کی. ہندو کو تو نہیں آپ ولی اللہ مانیں گے نا، اس کے بارے میں تو نہیں کہیں گے کہ اس کو بھی اللہ نے بڑی کرامتیں دی ہوئی ہیں، وہ تو ہندو ہے بتوں کا پجاری ہے. اس نے بھی ڈراما مرغے کے ساتھ کیا تھا، وہ بھی ڈراما مرغے کے ساتھ کرتا ہے. وہ مرغا لاتا ہے اس کی ٹانگیں جوڑ کے پاس سے کاٹتا ہے اور ان ٹانگوں کو گھماتا ہے، پھر ان کو یوں چھوڑتا بھی نیچے لٹکی ہوئی ہیں، کٹ گئی ہیں، ایک چمڑی ایک کھال ساتھ جڑی ہوئی ہے. ٹانگیں کاٹنے کے بعد مرغے کو پھینکتا ہے، مرغا اپنی ٹانگوں پہ کھڑا نہیں ہو سکتا، زمین پہ گر جاتا ہے. پھر اس کو، یہ پہلا ڈرامہ، دوسرا اس کو اٹھا کر اس کی سر میں چھری مارتا ہے،
और सर में से छुरी मार के उसके गले में से बाहर निकाल देता है। उसी छुरी के ऊपर मुर्गे देता है और मुर्गा बिल्कुल डेड हुआ हुआ उसके परों को छेड़ता है, कोई हरकत नहीं है, साकेत हो गया, मर गया। और फिर छू मंत्र करके जब छुरी निकाल के मुर्गे को फेंकता है, उठ के दौड़ा छाड़ता है, मुर्गा भागने लग जाता है। क्या ख्याल है, वो लासानी सरकार की करामत थी और ये हिंदू शाह साहब की करामत है। इसको क्या नाम दोगे, इसको कौन सी सरकार करोगे? उसने तो सिर्फ एक जगह पे दिखाया है उसकी गर्दन काट के, इसने टांगे तोड़ के जोड़ दी, उसके सर में छुरा मार के उसे मुर्दा करके, मुर्दा दिखा के फिर जिंदा कर दिया। रे غفر له وإن كان فر من الزحف رواه أبو داود। أستغفر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من لزم الاستغفار جعل الله له من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا ورزقه من حيث لا يحتسب رواه أحمد استغفر الله غفرت لك ولا أبالي يا ابن آدم إنك لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة أستغفر الله Allah, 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 Allah,
عن زيد رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من قال استغفر الله شعبد آبادی ہے یہ جادوگری ہے یہ آنکھوں کا بند کرنا ہے آپ نے دیکھا نہیں چھوٹے ہوتے ہم دیکھتے تھے بازار کے اندر مانگنے والا گھوم رہا اور اس نے اپنے ہاتھ میں سے ادھر چورا ڈالا ہوا ادھر نکالا ہوا نظر آ رہا ہے اس نے چورا ڈالا ہوا یہ شعبد آبادی ہے یہ اولیاء نہیں ہے یہ دجال ہے یہ کذاب ہے یہ ایمان کے دشمن ہے یہ اسلام کے دشمن ہے یہ عزتوں کے دشمن ہے یہ مال کے بھی ڈاکو ہیں ایمان کے بھی ڈاکو ہیں ان سے بچیے چھوٹے دجالوں سے بھی بچیے ان کذابوں سے بھی بچیے اور اس بڑے دجال سے بچنے کے لیے بھی علم حاصل کیجئے اس کے لیے بھی شریعت کو پہچانیے شریعت کو سیکھیے مسند احمد میں ہے اللہ کے نبی نے فرمایا جب کوئی تم میں سے دجال کے بارے میں سنے پھر اپنے آپ کو فتنے میں نہ ڈالے کہ جاؤ دیکھیے تو صحیح کردہ کیے بلکہ اس سے بھاگ جاؤ اس سے دور چلے جاؤ جو کوئی خود کو مومن سمجھتا ہوگا جب اس کے نزدیک آئے گا اس کے پیدا کردہ شبہات سے ایسا متاثر ہوگا کہ اس کے مریدوں میں شامل ہو جائے گا شعبدہ بازوں کا طریقہ کار یہ ہے